अभी इंडिया में हर एक जगह पेड़ और सब काटा जाता है। पेड़ काटने के बाद वहाँ पे कोई नया पेड़ नहीं लगाते। बात वही है कि काटो, उसका प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उसके बाद और भी पेड़ लगाओ। मैं अभी यूके में रहता हूँ और मैंने यूके में देखा है कि यहाँ पे पेड़ बहुत काटते हैं। वो लोग बाद में नया पेड़ भी वहाँ पे लगाते हैं ताकि जो फॉरेस्ट एरिया है वो कंटिन्यू ही रहे। मैं जहाँ पे अभी रहता हूँ और इवन मैं जहाँ पे भी यूके में घूमा हूँ, हर एक जगह पे मैंने देखा है कि जितने भी घर है उसके आजू बाजू हर एक जगह पे गार्डन्स है, फॉरेस्ट एरिया है और बहुत अच्छे से संभाल के रखते हैं लोग।